हाय दोस्तों, आज हम खाने वाले हैं सीम आलू के सब्जी। खड़ा सीम है, खड़ा आलू और चावल, बैगन भाजा, पापड़, प्याज। यहाँ पर ही दाल है। शुरू करते हैं।
वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, बाय।